أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ابھی پورے پولنگ اسٹیشن کے ریزلٹس بھی نہیں آئے اور سب سے بڑی بات ہے کہ ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر ڈی آئی او بہاری نے یہ مس انفارمیشن پھیلائی ہے. اس نے یہ چینلز پہ جب پورے ریزلٹس بھی نہیں آتے یہ مس انفارمیشن پھیلا دی تھی کہ وہ اتنی لیٹ سے جیتے. ویئر ایز ہم 4000 کے الحمد للہ لیٹ سے جیت رہتے ہیں اور 18 پولنگ اسٹیشن کے جب مجھے یہ پروگرس رپورٹ پتا چلیے اس وقت تک اس کے آئے نہیں تھے ریزلٹس. یہ وومین پولنگ اسٹیشن میں انہوں نے ویمن پولنگ اسٹیشن بند کر لیے اور وہاں عورتیں ویمن پولیس چلی گئی. اور جب وہاں پر ہم جب جو بھی رپورٹ کرے پرزائڈنگ آفیسر ساتھ ساتھ مورے لگا رہے ہیں وہاں کے نمبردار مورے لگا رہے ہیں اس کے باوجود بھی الحمدللہ ہر گاؤں سے ہم 80% کی لیڈ سے جیت رہے ہیں. ایک گاؤں میں انہوں نے 20,000 دیے نمبردار کو یہ نون والوں نے لیکن وہاں سے الحمدللہ ہم جیتے اور وہ والا نمبردار رو رہا تھا اور ابھی یہ گھیرا پھیری کر رہے ہیں ابھی بھی ریزلٹ آئے نہیں ہے. میں آپ سے پوچھتی ہوں گگو منڈی میں الیکشن ہو رہا ہے یہ بہاری میں کیسے انفارمیشن مطلب یہ ریزلٹ نکال رہے ہیں اور ریزلٹ ابھی کاؤنٹنگ بھی پوری نہیں ہوئی. سو ہم یہ ایکسپٹ بالکل نہیں کرتے ہیں اور ہم کہیں گے کہ ہماری یہ گنتی ہو پھر دوبارہ سے ووٹوں. اچھا ہم ری پولنگ کا مطالبہ کریں تو ہم ایکسپٹ نہیں کرتے. آپ آج ری پولنگ ابھی رات کو کرا دیں گے تو آپ کو ریزلٹ کا پتا چل جائے گا. دن سے رات تک دھاندلی ہو رہی تھی اور ہم بالکل پروٹیسٹ کریں گے پر امن احتجاج کریں گے کیونکہ یہ عوام کا مینڈیٹ ان سے کھینچا جا رہا ہے. یہ بالکل میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے یہ کرپٹ لفظ بھی بہت کم ہے ان کے لیے اور ہم بالکل اپنا حق لیں گے. ہم میں ابھی بھی عوام کے ساتھ کھڑی ہوں کل بھی تھی اور آج بھی کھڑی ہوں اور ان کے حق کے لیے لڑوں گی میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ نے بات کرنے کا موقع دیا. کنسولیڈیشن کے لیے مجھے بلایا گیا تھا یہاں پہ جو کہ طریقہ کار ہوتا ہے قانون کے مطابق. جو پولیٹیکل مخالفین ہیں انہوں نے جو اپلیکیشن وغیرہ دی ہے اس پہ فیصلہ ہو رہا ہے اس کے بعد انشاءاللہ کنسولیڈیشن شروع ہو جائے گا. اچھا ریگنگ کا مسئلہ ہے کہتے ہیں جی دھاندلی ہوئی ہے اس بارے میں آپ کہتے ہیں. میں تو اس معاملے میں آپ خود ہی جانتے ہیں آپ وہ آئیز ہیں میں سمجھ گئے جو کہ بہتر ججمنٹ دے سکتی ہیں. اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. باقی پتہ نہیں عمران خان آیا ہوا تھا شاید ان کو کوئی بتا کے چلا گیا ہو کہ اس طرح کی جو ہے وہ رٹ لگا دیں تو پھر شاید کوئی جو ہے آگے معاملات سے میڈیا ٹاک ہونی ہے پھر آپ اس کو دکھائیں گے نا پھر ہم آپ کو جس کی بھی ہے نا گاڑی لائف پہ لا دیتے ہیں روڈ بلاک ہوا وہاں پبلک میں بھی ہم شو ایوری ون پبلک پیپل ایوری تھنگ اینڈ دین وی ہیو ٹو ڈو دی ٹاک کلوز کر دیں باہر ہم نے ٹکٹ پیپر چاہیے پولنگ اسٹیشن نمبر دے ڈیٹیل رزلٹ کی ساری لے رزلٹ دے لے اے جی یہ تم رزلٹ لے نا بولنے کی بات سونے کی بات میں چوئس کا گاڑی کا ڈرائیور یہ اللہ کی مدد ہے. آ جائیں آ جائیں بھائی آ جائیں آ جاؤ میڈیا آ جائیں آ جائیں انکل جی آ جائیں آپ بھی آ جائیں مٹیریل میں تو دیکھوں میرے کو موبائل سے وہ بھیج تیمل جرا کچھ پکی بولی نہیں دیکھیں بھائی
खुर्रम भाई मैं आपके साथ खड़ी हूँ कि आप सारे ही एक्सप्लेन करना ये है मैं कर लूँगा एक्सप्लेन गाड़ी वो सामने खड़ी सुमांगी गाड़ी इधर नहीं आ जाएगी वो गाड़ी इधर वो ब्रासील होती है ये लगती है और रिटर्निंग ऑफिसर और जो कैंडिडेट होते हैं वो ये उनके साइन होते हैं उसके बाद इस वक्त हम इस पोलिंग स्टेशन के अंदर है जो इस वक्त आर ओ का दफ्तर भी है इधर से हमें ये एविडेंट बैग मिले हैं जिसके अंदर रिजल्ट प्रिजाइडिंग ऑफिसर डालते हैं फॉर्म 14 और फॉर्म 15 जो कि थैलों के अंदर सील होते हैं बंद होते हैं ये हमें बाहर से मिले हैं उसके बाद ये फॉर्म 14 जिससे कंपाइल करके फॉर्म 16 रिटर्निंग ऑफिसर में रिजल्ट बनाना होता है ये हमें कमरों से मिले हैं जमीन पर पड़े हुए और इसमें से सारे रिजल्ट वो हैं जिसमें हम लोग जीते हुए हैं इसका मतलब ये है कि फॉर्म 14 तब्दील किया गया है रिटर्निंग ऑफिसर के ऊपर जिला इंतजामिया का बल्कि मैं तो कहता हूँ कि शहबाज शरीफ हमजा शहबाज शरीफ का प्रेशर है जिसकी वजह से टांगे कांप रही है रिटर्निंग ऑफिसर ने भी रिजल्ट है फॉर्म 15 ये बैलेट पेपर अकाउंट है 7 पोलिंग स्टेशन के अभी तक रिजल्ट नहीं मिले थे और ये देखे कचरे में ये कमरे खुले हुए थे सील सही नहीं हुए हुए थे सील इन्होंने ये ब्रास सील उसके बाद ये देखे कोई नहीं लगाए हुए सारे कमरे उसके बाद ये देखे इसके अंदर रिजल्ट होता है फॉर्म ये एविडेंट बैग में होता है ये लिखे हुए लिफाफे जो है गाँव के लिहाज से ये देखिए सीलें फटी हुई इसका मतलब ये फाड़ के रिजल्ट अपनी मर्जी का तैयार किया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के लिए प्रॉपर जो एनवेलप है जो इलेक्शन मटेरियल के साथ प्रिजाइडिंग ऑफिसर को मिलता है और इसके अंदर रोड स्टार्ट किए हैं बड़ी बड़ी रोड खुदाई करी आखिरी दिनों में उसके अलावा इन्होंने 120 से ज्यादा ट्रांसफॉर्मर्स लगवाए जहां अपग्रेडेशन हुई वहां मतलब जरूरी नहीं था लेकिन ये भी इन्होंने किया जो इलीगल है वहां जहां सही ट्रांसफॉर्मर है वहां आप रखते हो इलीगली आप कर रहे हो ऊपर से इनके वजीर मुशीर मिनिस्टर आके घूम रहे थे कैंपेनिंग कर रहे थे इलेक्शन डे में भी हमने एमएनए साहब को एमपीए साहब को देखा है कि वो पोलिंग स्टेशन के अंदर जाके प्रेशराइज कर रहे थे और रिजल्ट को इन्फ्लुएंस कर रहे थे खुल्लम खुल्ला इलेक्शन वाले दिन प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स मोहरे लगाते हुए पकड़े गए पूरी मीडिया ने दिखाया है उसके अलावा ये आप देख लें अच्छा डी डिस्ट्रिक्ट इन्फॉर्मेशन बिहारी वाले जो है भाई उन्होंने 8 बजे से पहले ही जता दिया था ओपोनेंट्स को पीएमएलएन को ठीक है वेयर एज उस वक्त तक डीआरओ के ट्रेनिंग ऑफिसर के पास सिर्फ 70 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट्स आए थे उस वक्त तक उनके पास रिजल्ट ही नहीं थे जब इन्होंने ये अनाउंस कर लिया मीडिया को प्रेशर किया गया कि आप गलत इन्फॉर्मेशन फैलाएं उसके अलावा हमें तो अभी तक आज 2 सितंबर है हमें अभी तक आपके 7 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट ही नहीं मिले और ये देखे कि डिग्री कॉलेज पूरेवाला में यहाँ जहाँ डीआरओ के कैंप ऑफिस है जो भी है वहां से हमें ये सारा माल मिला है ये सारे हमारे फॉर्म 14 मिले हैं
ये फॉर्म्स मिले हैं जिस पर पता चला इन्होंने इतने धांधली, जैसे कि मैंने भी आपको बताया कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स भी करते नजर आए, उसके बावजूद अगर आप ये फॉर्म देख लें इसमें 399 की अल्हम्दुलिल्लाह लीड है, ठीक है, पीटीआई की, और बाकी 237 की कसेरिया साहब की डिस्पाइट हैविंग मीटिंग एट द पोलिंग स्टेशन। हमने कहा था, इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर वहां रेंजर्स तैनात होगी कैंप ऑफिस जो पोलिंग स्टेशन की पोलिंग स्टेशन में निगरानी में होगा रेंजर्स की, वेयर एज ये दूर दूर तक इन्होंने रेंजर्स को इजाजत नहीं दी थी आने की। उसके अलावा ये सारे फॉर्म 44 ये सारे हमें वहां से मिले जहां डीआरओ आरओ का है, जहां बैलेट बॉक्सेस पड़े थे, ये हमें कचरे के ड्रम से मिले, ये हमें कागज गिरे हुए मिले ऑफिस में। उसके अलावा ये सारे आप देख रहे हैं, मजीद भाई एक्सप्लेन कर देते हैं। ये जो फॉर्म मिले हैं ये वहाँ बल्दिया का एक ग्राम था, जो सुबह 8 बजे स्टूडेंट जब आए हैं, स्टूडेंट ने देखा यूसुफ सेलिया उधर खड़ा हुआ था, दो बंदे अंदर से मोरे लगा रहे थे, उन्होंने लगा के वो वहाँ से भागे हैं, ये खोल खोल के ये सील है और ये सील का सामान है इधर सारा, इन्होंने उसकी सील तोड़ दी, ये देखो ना ये सील है जिसका सामान है सारा टोटल, ये चम्मच है इसके साथ, ये इन्होंने रीसील करना था, सील तोड़ दी, रीसील करना था, उसके ऊपर ये सील लगा दी उसके ऊपर, ये सील नहीं चलती, एक दरवाजे में सिर्फ दरवाजा खुला हुआ था, कोई लॉक नहीं था, मीडिया ने भी आपने वो कवर किया है, उस पर ऐसी सीलें लगी हुई थी, तो ये इसमें आरओ डीआरओ और उसके प्रेशर से इंतजामिया ने मिलके काम करवाया, रात को 1:30 बजे हमने पकड़े हैं वो फजलू को, या राव फजलू, उसके साथ दो बंदे थे, गाड़ियों के नंबर हैं, डीआरओ था, आरओ था, उसके 4 आदमी थे, क्या रात को 1:30 बजे 4 आदमी क्या करने आए थे वहाँ, हम वाच कर रहे थे सारा, हमें पता था कि ये कुछ ना कुछ करने वाले हैं, क्योंकि इन्होंने पहले रिगिंग की थी और 40 लास्ट पोलिंग स्टेशन जो थे उनके रिजल्ट इन्होंने रोक दिए थे, रोकने के बाद उसमें परसेंटेज ऐड की गई, जैसे 1417 में ये हुआ कि 780 पोल हुए हैं तो उन्होंने 840 काट दिए, ये भी मैं बैठा हुआ था उनके पास तो उस वक्त हुआ है ये, तो उनको बुलाया तो उन्होंने कहा आप क्यों ज्यादा डाल रहे हैं, इसी तरह 40 पोलिंग स्टेशन के और 7 के अभी तक हमें रिजल्ट नहीं दिए, जब हम जीते हुए हैं बहुत अक्रिय से, ये तकरीबन हम 15 से 20 हजार की लीड से जीत रहे थे, जब हमारा पहला मार्जिन जा रहा था, सर आरओ तो कहते हैं कि दोबारा जा रहा था 15 से 20 हजार पे हमने जीतना था, जो हमारा प्रीवियस रिकॉर्ड है, एमएनए का हम 37,000, 40,000, 42,000 से 3 दफा इलेक्शन जीते हैं, तो अगर एक एमपीए का आप ले लें तो उसमें 22,000, 20,000 रेशो बनती है, तो लोगों ने उससे बढ़ के वोट दिए हैं, कभी इनसे 20 आदमी इकट्ठे नहीं हुए थे, आपने देखा है हमारे जलसे देखे हैं, इमरान खान का जलसा देखा है जो लाखों में हुआ है, पता नहीं चला दुनिया आई कहाँ है, सिर्फ हम अपने हलके के लोगों को लाए थे, पीटीआई के लोग आए थे और मेरे हलके के जिम्मेदार लोग जो पीटीआई में भी शामिल हुए हैं, हमें हारने का तो हम सोच भी नहीं सकते, पूरे पाकिस्तान में ये नहीं है कि हम वो हलका हारेंगे, बुरे वाला हमारा अपना गाल है, जो जितनी खिदमत हमने किया, अरबों करोड़ों रुपए लगवाए हैं, अपनी जेब से भी 80-90 करोड़ लगवाया है मैचिंग ग्रांट कर करके, और इंशाल्लाह हम पीटीएम में हैं, फिर भी हमने जो रह गए क्लीन वाटर के, मैंने वो 40 गांव 50 गांव ले लिए हैं, अभी मैं अपनी जेब से मैचिंग ग्रांट लगाऊंगा या कुछ भी करूंगा, मैं डेवलपमेंट पूरी कंटिन्यू करूंगा हर लिहाज से। अभी इस इलेक्शन के हवाले से आप क्या समझते हैं, क्या करना चाहिए, क्योंकि आरओ तो कहते हैं कि हम दोबारा रिकाउंटिंग नहीं करेंगे, अब आप उन्होंने हमारी एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी है, हम हाई कोर्ट में रिट करेंगे, कागज हमने भिजवा दिए हैं, उसके ऑर्डर का इंतजार है, जो ऑर्डर का था जो उसने ऑर्डर लिखा था बिल्कुल गलत लिखा था कि मैंने रिसीव किया है, मैं तो 8 बजे जब ये रौला पड़ा है तो मैं तो चला गया था, उनका जो डिस्ट्रिक्ट रनिंग अफसर है वो उसके साथ में गया हूँ, वो कच्चे हम बाहर निकले हैं, एक वो गलत है, और ये वो जो हमने उनको एप्लीकेशन दी थी वो दी थी 31 को, जो कि उसने कल उसकी डेट डाली है और लिखा है कि उसके वालिद साहब ने मुझे इस डेट को दी, पहले उसने लिख दिया 2 सितंबर, फिर बाद में हमारे पास रिकॉर्ड है बाद में कर दिया 1 सितंबर, वो भी झूठ है, एक एप्लीकेशन हमने पहले भी दी थी उसको जो कि 31 तारीख को उसी वक्त दी थी 8 बजे डीआरओ को नीचे मार्क करनी चाहिए थी वो एप्लीकेशन आरओ को,
ताकि वो एक्शन ले। डीआर को डीआरओ ये नहीं कह सकता कि मैं उस रिजेक्ट करता हूँ, उसका असिस्टेंट है आरओ उसको मार करता, वो ऑलरेडी एप्लीकेशन है जो उन्होंने पहले रिजेक्ट की। उसके अलावा एक एप्लीकेशन हमने 31 तारीख को और दी, ये उसके बाद ये तीसरी एप्लीकेशन थी हमारी जो उसने रिजेक्ट किया, क्योंकि वो उस दिन हमें कह रहा था कि मैं अकाउंटेंट कराऊंगा। सर आरओ साहब तो कहना है कि आपने जो एप्लीकेशन दी थी उसमें डेट जो है आपने खुद चेंज की? नहीं, मैं नहीं, हमारे पास टीवी आपने 11 बजे के हमारे पास रिकॉर्ड मौजूद है, हमने टेलीफोन से ले लिया था। वो झूठ बोल रहा है, बिल्कुल झूठा है, हर बात उसकी झूठी है। हमने चेंज नहीं की डेट, हमारे पास रिकॉर्ड में है, जब उसको हमने दी हमने उसी वक्त उसकी टेलीफोन से ले ली थी। वो रिकॉर्ड हमने ऑलरेडी हाईकोर्ट में भेज दिया हुआ है, रात को भेज दिया था, क्योंकि हमारे वकील जो है जुबैर साहब वो उस पर काम कर रहे थे रात को, तो हमने वो रात को उसको भेज दिया था। अभी हमें सिर्फ इंतजार है इनके ऑर्डर का, रिजेक्शन का। जिस दिन 31 तारीख थी इन्होंने कहा था रिकाउंटिंग हम करवाएंगे, दोनों ने, डीआरओ ने और आरओ ने, इसी वजह से हम लोग चले गए थे। वरना जैसे जेल में हुआ हम भी उधर बैठे रहते और करवा के जाते, ना जाते, हजारों बंदे बैठे हुए थे हमारे घरों में, तो उनको करनी पड़नी थी। सर अब आप फाइनल बता दें आपका लाया मतलब क्या है, मतलब क्या आप चाहते क्या है? उसका रिजल्ट लेके जो भी उसने रिजेक्ट किया हमारा कि हम नहीं करेंगे, तो वो रिजेक्ट क्या करना है, उसने सारे चैनल खोले हुए हैं, सारा कुछ किया, तो ऑलरेडी उसको पता था कि उसने क्या करना है। अगर अभी अकाउंटिंग हो जाती, इतना रिकॉर्ड हमने पकड़ लिया है तो दूसरा भी पकड़ा जाता, तो हमने इसीलिए उसका बायकॉट किया। उसका जो देगा वो जूटा वूटा जो भी वो करेगा, क्योंकि वो इन्वॉल्व है 100%, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट इन्वॉल्व है, और ये जो पूरी इंतजामिया पंजाब की वो इन्वॉल्व है, क्योंकि मियां साहब उनको प्रेशराइज कर रहे हैं कि नौकरी चली गई, नौकरी तो अल्लाह ताला की तरफ से चली जानी है उनकी, अगर जो उनका हाल हुआ है, जो चीजें पकड़ी जा रही हैं, क्योंकि चोर जो है ना चोरी करते करते कोई ना कोई चीज जरूर छोड़ता है। अल्लाह ताला की जात हमारे साथ है, पब्लिक हमारे साथ है, इंशाल्लाह विनय कोई 15,000 से जीते थे, और वही रिजल्ट आपको अदालत में नजर आएगा, हाई कोर्ट में, इलेक्शन कमीशन में, जो भी होगा इंशाल्लाह हमारी पब्लिक, कोई पाकिस्तान में नहीं मानता कि हम वो सीट पीटी आई आ रही है। बुरेवाला से आपको खबर दें कि बुरेवाला पीपी 232 के हवाले से आपको बताएं, आयशा नजीर जट का जिमनी इंतखाब के नतायज तब्दील करने का इल्जाम, रिटर्निंग अफसर के दफ्तर के बाहर से पोलिंग स्टेशन से मुतालिक मवाद बरामद किया गया, पोलिंग सामान में टूटी सीलें, लिफाफे, मोहरें और फॉर्म 14 की कॉपियां मिली हैं। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, बुरेवाला पीपी 232, आयशा नजीर जट ने जिमनी इंतखाब के नतायज तब्दील करने का इल्जाम लगा दिया है। मजीद का तफसीलात हैं जानेंगे विहारी से सच न्यूज के नुमाइंदे वहीद अहमद भट्टी से। वहीद बताइएगा, बुरेवाला पीपी 232 के हवाले से क्या इल्जाम लगाए गए हैं आयशा नजीर जट की जानिब से? जी ममदलीब, हल्का पीपी 232 में होने वाले जिमनी इंतखाब के रिजल्ट को पाकिस्तान तरीके इंसाफ की उम्मीदवार आयशा नजीर जट ने बोगस करार दे दिया है, और सबका एमएनए चौधरी नजीर अहमद जट ने बुरेवाला प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मुस्लिम लीग के उम्मीदवार इंतजामिया के साथ मिलकर बादली की हमने कानून के मुताबिक गिनती के लिए रिटर्निंग ऑफिसर को दरखास्त भी दी थी, जो हमारे पास रिटर्निंग ऑफिसर के बाहर 14 मोहरे और टूटी हुई सीलें बरामद हुई हैं। मैं आपको मजीद ये भी बताता चलूं कि बुरेवाला में मुस्लिम लीग नोन और पीटीआई के कारकुन आमने सामने आ गए थे और एक दूसरे के खिलाफ खूब नाराबाजी की, जिस पर पुलिस ने भारी नफरी तैनात करना पड़ी। मैं आपको मजीद ये भी बताता चलूं कि आयशा नजीर जट ने हुकूमती पार्टी पर इल्जाम आयद किया है कि उन्होंने हमारे साथ धांधली नहीं बल्कि बहुत बड़ा धांधला किया है। आयशा नजीर जट ने कहा कि इलेक्शन अमला ने रिजल्ट तब्दील करके रिजल्ट तब्दील किया है, जिन पोलिंग स्टेशनों में मैं जीती हूँ इन पहलों की सीलें तोड़कर फार्म 14 गैब कर दिए हैं, जो हमें रिटर्निंग ऑफिसर के कैंप के बाहर कूड़ादान से मिले हैं। उन्होंने ये भी कहा कि अगर हमारे मुतालबा पूरे ना किए तो हम अपने हाथ के लिए धरना भी देंगे, और मैं मजीद आपको ये भी बताऊं कि इलेक्शन कमीशन से मुतालबा किया उन्होंने कि इनके हल्का की गिनती दोबारा कराई जाए, नहीं तो ये इंतजार का सिलसिला मजीद बढ़ता जाएगा। जी बहुत शुक्रिया वहीद अहमद भट्टी। वरदान साहब।
दिल्ली अबे ये रान भाई ये लगा रिटर्निंग ऑफिसर खड़ा है हाथ बढ़ क्या ना यार तू हथ पड़ रहा तू भी पढ़ाई जिंदा तीन हजार वोट बाद फेंका हुआ डस्टबिन में किसे वहां मंदिर मार दो सारी गेट बंद कर देने जी असो बाहर नहीं निकलने थे सारे हमारे वो निकाल के बाद वो कमरे का था यूसुफ जहाँ पे आप दरवाजे खुले थे सुबह स्टूडेंट गए 8 बजे यूसुफ जीरे झुकेगा देखिए।
299 हमारी लीड थी और उनकी 237 थी। ये हमें कचरे के ड्रम से मिले हैं, ये हमें उनके कमरों से मिले हैं, ये उन्होंने हालत की है, अवाम का मैंडेट छीनने की कोशिश की। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुबहान व तआला हमारे साथ है और ये सारा एविडेंस, ये जो पूरा इतना बड़ा थैला भरा हुआ है एविडेंस का, ये अवाम का मैंडेट है और ये अवाम के मैंडेट की जहर और हम तहफ़ुज़ करेंगे। पाकिस्तान की फतह होगी, अवाम की फतह होगी, पीटीआई की फतह होगी। तमाम फुटेजेस है, तमाम पिक्चर्स है, जैसे कि आपको भी हमने दिखाया फॉर्म 14। इन्होंने इतनी धांधली की, पहले तो प्री पोलिंग रिगिंग हुई है ना, इन्होंने तकरीबन करोड़ों इन्होंने उशर ज़कात फंड से और बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से और बैतुल माल से आखिरी हफ्ते इलेक्शन से पहले दिए। उसके अलावा इन्होंने 120 से ज्यादा ट्रांसफार्मर रखवाए जो इलीगल है, जो आप इलेक्शन अनाउंस होने के बाद जहां ट्रांसफार्मर सही है वहां आप अपग्रेड नहीं कर सकते। उसके अलावा इन्होंने रोडें शुरू की, ये तो प्री पोल हो गया। इनके मिनिस्टर मशीर आए जो लॉ के तहत नहीं आ सकते इलेक्शन कैंपेन में इलेक्शन के लिए। उसके बाद इलेक्शन वाले दिन प्रिजाइडिंग ऑफिसर मोरे लगाते पकड़े गए हैं, पूरी मीडिया ने क्लिपिंग दिखाई है और हमारे पास भी एविडेंस है। उसके अलावा ये आप देख लें, डीआईओजी ने बिहारी से 8 बजे से पहले ही उसको जता दिया पीएमएलएन के कैंडिडेट को, वेयर एज 8 बजे के करीब यहाँ डीआरओ साहब के पास, आरओ साहब के पास सिर्फ 70 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट आए थे। इनके पास तो रात के 2 बजे तक तो रिजल्ट ही नहीं थे सारे। ऊपर से हमें 7 पोलिंग स्टेशन के अभी तक फॉर्म 14-15 नहीं दे गए। ये हम अभी गए हैं, ये अब हमें ये फॉर्म 14 हमें वहां से मिले जहां रिटर्निंग ऑफिसर डीआरओ जी बैठते हैं। ये हमें जमीनों से मिले हैं, ये कचरे के ड्रम से मिले हैं और इसमें देखें वो सीने मोरे की, उसके अलावा ये एनवेलप्स देखें, ये सारे इन्होंने इतनी धांधली की है वहां भी। उसके अलावा भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जैसे बताया कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर खुली मोरे लगा रहे थे, ये मीडिया में दिखाया गया है। ब्रास की मोहर है इनके पास, उसके बाद कमरे आपको मिल जाएगी। अगर आपने वो थैले देखने हैं सील शुदा, दोबारा लगाई आपने, किसने कहा? मैंने कहा कमरा प्रॉपर सील मीडिया नहीं जाएगा उधर, भाई बात करेंगे हम। अल्हम्दुलिल्लाह अवाम की फतह हुई है, अवाम की कामयाबी हुई है, सारे प्रूफ हमने दिखाया है, मीडिया ने पकड़ा है सबसे पहले, हमने फॉर्म 14 यहाँ देखा है, ये बिल्कुल फैला भरा एविडेंस, ये आपने भाइयों ने पिक्चर्स भी ली है। हमारे फॉर्म 14 में जिन हम इन्होंने इतनी धांधली की है वहाँ भी प्रिजाइडिंग ऑफिसर मोरे लगाते पकड़े गए, ये पूरी मीडिया में दिखाया। उसके अलावा भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने अवाम ने इतने वोट दिए हैं कि उसके अलावा भी हम लीड से जीत रहे हैं। उसमें फॉर्म 14 है, वही सारे फॉर्म 14 है जिसमें पीटीआई की अवाम की जीत है और अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखो ये हमारे जो जहां जीते हुए निकाल के बाद फिर सब लगे हुए हैं। आयशा नतीजा 399, ओए कसेलिया 237, मैं म्यूट कर देता हूँ। ये एक तो सवाल उन्होंने उठाया, कुछ सवाल उन्होंने उठाए कि आपको इस जगह बुलाया गया था तो आप नहीं गई, ये क्या कौन सी जगह है और ये क्या वजाहत करेंगी आप? मैंने जैसे कि बताया कि वहां के लिए रिकाउंटिंग रिजेक्ट हो गई थी, हमने रिकाउंटिंग कहा था कि आप रिकाउंटिंग करें, उन्होंने रिजेक्ट कर दी थी, उन्होंने रिकाउंटिंग रिजेक्टेड वोट्स पे भी कर दी थी और ये उन्होंने इलेक्शन के बाद 3 दिन ये काम करते रहे। अब आप देख रहे हैं उन्होंने सीलें खोली हैं और जैसे कि वीडियो में आप देख सकते हैं वो ब्रास से फिर दोबारा से वो सील्स लगा रहे हैं। वहां पीएमएलएन का कैंडिडेट खड़े होके पूरी कार्रवाई करा रहे हैं, आरओ भी मुलव्वस है, इससे ज्यादा
कुछ भी सबूत नहीं मिल सकता कि किस तरह पीएमएलएन जीती है और कैसे वो अवाम का मैंडेट खाती है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाकिस्तान के साथ है, अवाम के साथ है और अवाम की। अच्छा आयशा ये बताएं, ये रिजल्ट अनाउंस होने से पहले का वाक्य है आपके मुताबिक या बाद का है? ये रिजल्ट के बाद का है, बिल्कुल ये रिजल्ट के बाद का है। अच्छा रिजल्ट पहले अनाउंस कर दिया और उसके बाद खोला गया, जैसे कि मैंने पहले। अच्छा मैं बात को आगे बढ़ा दूं जनाब, की तरफ जा रहा हूं, आपकी बात को मुकम्मल करूंगा, मगर इससे पहले कि आपकी बात को मुकम्मल करूं आयशा, आप चूंकि सेगमेंट हमारे साथ है, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, क्या आपने इस रिजल्ट पे साइन किए थे? साइन करने के बाद ये थैले खुले हैं या पहले खुले हैं? बिल्कुल रिजल्ट पे साइन नहीं किए गए क्योंकि मैं इसको मुस्तरद किया था, क्योंकि ये तो बाद में देखा है। पहले ही जब मैंने आपको बताया ना कि जब इलेक्शन हुआ है 31 अगस्त को, यहाँ के जो इंतजामिया मीडिया हेड्स और डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन ऑफिसर जो होते हैं, उन्होंने 8 बजे से पहले ही कह दिया कि कसेलिया साहब पीएमएलएन कैंडिडेट जीत गए, वेयर एज उस वक्त तक तो 70 पोलिंग स्टेशन के ऑफिशियल रिजल्ट। आपने यानी आगाज से ही इस रिजल्ट को नहीं माना और उस पर आपने दस्तखत नहीं किए? एग्जैक्टली, मैं हम मुस्तरद करते हैं। एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, बहुत शुक्रिया आयशा नजीर। इससे पहले कि हम इस पे बात करें, मैं चाहूंगा प्रोड्यूसर साहब क्या हम वो फुटेज देख सकते हैं कि जिसमें जी प्लीज प्ले करें और फिर हम इसे एक्सप्लेन। नाज़रीन ये देखिएगा जरा, आप ड्यूटी है जाने वाले नहीं नहीं ये ना दिया सर यार सर्टिफिकेट ये देखिए सीलां ला लो, सीलां कट्ठी छेड़ लो एक दफा, मैं ना कट्ठे एक दफा ही छेड़ लो, टूट जाते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, आपने ये देखा, ये फुटेज देखी, मुबैना तौर पर ये फुटेज है और ये हल्का 232 के वो थैले हैं जिसमें इलेक्शन में जाहिर है जिसमें वोट जाते हैं। और हमें आयशा नज़ीर जज साहिबा ने भी ज्वाइन किया, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। ये क्या आप हमें दिखा रही हैं और ये क्या मामला है? इसलिए मैंने आपको भी बुला लिया कि ये थैले आपकी मौजूदगी में खोले गए, वाकया कैसे हुआ हमें मुख्तसरन बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये आपने जो वीडियो देखी है बिल्कुल, ये इन्होंने रिकाउंटिंग रिजेक्ट कर दी थी। ये जब जैसे इलेक्शन ख़त्म हुआ है, ये पोस्ट इलेक्शन रिगिंग है। 31 अगस्त पहली दो ये इन्होंने उस वक्त ये गैर मौजूदगी में किए गए हैं रिकाउंटिंग रिजेक्ट। आप नहीं थी यहाँ पे? बिल्कुल नहीं थी। इन लोगों को पहचानती हैं जो कुछ लोग थे? जी वहाँ आर ओ साहब थे, आमिर जवेद साहब, और पर्सनली आप पहचान पा रही हूँ? जी जी मैं बिल्कुल पहचान पा रही हूँ, आइडेंटिफाई भी हुआ है, और पीएमएलएन के कैंडिडेट यूसुफ कसेलिया साहब भी हैं। तो मैं ये पूछती हूँ कहाँ है ये कि अवाम का मैंडेट ऐसे चोरी हो? ये मकाम कौन सा है जी, ये कौन सी जगह? ये कैंप ऑफिस है आरओ साहब का, जो बुरेवाला डिग्री कॉलेज बॉयज का था, और ये सारा आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल एविडेंटली नजर आ रहा है कि सील्स खोली जा रही है। आयशा ये फुटेज मिली कैसे आपको? ये फुटेज आपके सामने, ये डिग्री कॉलेज, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग, कि वहां सारे स्टूडेंट्स भी देख रहे थे ये बुरेवाला कॉलेज में, क्योंकि ये लकीली ये फ्राइडे को हुआ ये सारी वारदात, 3 दिन ये टेम्पर करते रहे, रिगिंग हुई है अवाम के साथ, ये आपको बिल्कुल नजर आ रहा है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, रब्बी शरह ली सदरी व यस्सर ली अमरी,
जैसे कि आप देख रहे हैं, हमने पहले भी बताया कि प्री पोल रिगिंग भी बहुत हुई है, करोड़ों इन्होंने बैतुल माल से निकाल के और उशर ज़कात फंड से भी और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से भी इन्होंने आखिरी हफ्ते में दिए, जो इलीगल है, जो गैर कानूनी है। आप जब इलेक्शन कैंपेन अनाउंस हो जाती है तो आप ये नहीं कर सकते आउट ऑफ रूटीन। अच्छा, दूसरा इन्होंने रोड स्टार्ट किए हैं, बड़ी बड़ी रोड खुदाई कर ली आखिरी दिनों में। उसके अलावा इन्होंने 120 से ज्यादा ट्रांसफॉर्मर्स लगवाए, जहां अपग्रेडेशन हुई वहां, मतलब जरूरी नहीं था लेकिन ये भी इन्होंने किया जो इलीगल है। वहां जहां सही ट्रांसफॉर्मर है वहां आप रखते हैं तो वो इलीगली आप कर रहे हो। ऊपर से इनके वजीर मशीर मिनिस्टर्स आके घूम रहे थे, कैंपेनिंग करते। इलेक्शन डे में भी हमने एमएनए साहब को, एमपीए साहब को देखा है कि वो पोलिंग स्टेशन के अंदर जाके प्रेशराइज कर रहे थे और रिजल्ट्स को इन्फ्लुएंस कर रहे थे। खुल्लम खुल्ला इलेक्शन वाले दिन प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स मोहरे लगाते हुए पकड़े गए, पूरी मीडिया ने दिखाया है। उसके अलावा ये आप देख लें। अच्छा, डी डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन बिहारी वाले जो है भाई, उन्होंने 8 बजे से पहले ही जता दिया था ओपोनेंट्स को, पीएमएलएन को, ठीक है। वेयर एज उस वक्त तक डीआरओ के रिटर्निंग ऑफिसर के पास सिर्फ 70 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट्स आए थे। उस वक्त तक उनके पास रिजल्ट ही नहीं थे जब इन्होंने ये अनाउंस कर दिया। मीडिया को प्रेशर किया गया कि आप गलत इंफॉर्मेशन फैलाएं। उसके अलावा हमें तो अभी तक, आज 2 सितंबर है, हमें अभी तक आपके 7 पोलिंग स्टेशन के रिजल्ट ही नहीं मिले। और ये देखें, ये डिग्री कॉलेज बुरेवाला में, यहाँ जहाँ डीआरओ के कैंप ऑफिसर जो भी है, वहां से हमें ये सारा माल मिला है, ये सारे हमारे फॉर्म 14 मिले हैं, ये फॉर्म्स मिले हैं, जिस पर पता चला इन्होंने इतनी धांधली, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स भी करते नजर आए। उसके बावजूद अगर आप ये फॉर्म देख लें, इसमें 399 की अल्हम्दुलिल्लाह लीड है, ठीक है, पीटीआई की, और बाकी 237 की कसेलिया साहब की, डिस्पाइट हैविंग रिगिंग एट द पोलिंग स्टेशन। हमने कहा था, इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर वहां रेंजर्स तैनात होगी कैंप ऑफिस, वो जो पोलिंग स्टेशन की, पोलिंग स्टेशन में निगरानी में होगा रेंजर्स की। वेयर एज ये दूर दूर तक इन्होंने रेंजर्स को इजाजत नहीं दी थी आने की। उसके अलावा ये सारे फॉर्म 14 ये सारे हमें वहां से मिले जहां डीआरओ आरओ का है, जहां बैलेट बॉक्सेस पड़े थे, ये हमें कचरे के ड्रम से मिले, ये हमें कागज गिरे हुए मिले ऑफिस में। उसके अलावा ये सारे आप देख लें, मजीद भाई एक्सप्लेन कर देते हैं। मैं बता दूं, हाँ, ये जो फॉर्म मिले हैं, ये वहाँ बल्दिया का एक ड्रम था, जो सुबह 8 बजे स्टूडेंट जब आए हैं, स्टूडेंट ने देखा यूसुफ सेलिया उधर खड़ा हुआ था, 2 बंदे अंदर से मोरे लगा रहे थे, उन्होंने लगा के वो वहां से भागे हैं। ये खोल खोल के, ये सील है और ये सील का सामान है इधर सारा, इन्होंने री सील, उसकी सील तोड़ दी थी। ये देखो ना, ये सील है जिसका सामान है सारा टोटल, ये चम्मच है इसके साथ, ये इन्होंने रीसील करना था, सील तोड़ दी, रीसील करना था, उसके ऊपर ये सील लगा दी उसके ऊपर, ये सील नहीं चलती। एक दरवाजे में सिर्फ दरवाजा खुला हुआ था, कोई लॉक नहीं था, मीडिया ने भी आपने वो कवर किया है, उस पर ऐसी सीलें लगी हुई थी। तो ये इसमें आरओ डीआरओ और उसके प्रेशर से इंतजामिया ने मिलके काम करवाया। रात को 1:30 बजे हमने पकड़े हैं वो फजलू को, या राव फजलू, उसके साथ 2 बंदे थे, गाड़ियों के नंबर हैं, डीआरओ था, आरओ था, उसके 4 आदमी थे। क्या रात को 1:30 बजे 4 आदमी क्या करने आए थे वहां? हम वॉच कर रहे थे सारा, हमें पता था कि ये कुछ ना कुछ करने वाले हैं, क्योंकि इन्होंने पहले रिगिंग की थी और 40 लास्ट पोलिंग स्टेशन जो थे उनके रिजल्ट इन्होंने रोक दिए थे। रोकने के बाद उसमें परसेंटेज ऐड की गई, जैसे 1417 में ये हुआ कि 780 पोल हुए हैं तो उन्होंने 840 कर दिए। ये भी मैं बैठा हुआ था उनके पास तो उस वक्त हुआ है ये, तो उनको बुलाया तो उन्होंने कहा आप क्यों ज्यादा डाल रहे हैं। इसी तरह 40 पोलिंग स्टेशन के और 7 के अभी तक हमें रिजल्ट नहीं